5 अक्टूबर 2025 को महाराष्ट्र एफडीए ने एक इमरजेंसी पब्लिक अलर्ट जारी किया। कोल्ड ड्रिप सिरप बैच नंबर SR13 के सेल, डिस्ट्रीब्यूशन और यूज को इमीडिएटली स्टॉप करने के निर्देश दिए गए। इस अलर्ट में कहा गया कि इस बैच में डाईइथिलीन ग्लाइकोल DEG पाने की संभावना है, एक ऐसा टॉक्सिक केमिकल सब्सटेंस जो अगर हमारे बॉडी में चला जाए तो किडनी फेलियर का कारण बन सकता है। एक माँ काफ़ी सहजता से अपने छोटे बच्चे को 2 चम्मच कफ सिरप पिलाती है और अगले दिन किडनी फेलियर। सोचो कितनी बड़ी बात है, एक छोटी सी दवा और उससे उस माँ की पूरी दुनिया ही हिल जाना। क्या हमारी दवाई ही जहर बनती जा रही है? मैं अमन स्वागत करता हूँ आपका टैबलेट टेल्स की बाई तिवारी में। आज हम जानेंगे कि वाई कफ सिरप्स आर बीइंग बैंड इन इंडिया। रिसेंट रिपोर्ट्स में मध्य प्रदेश और राजस्थान में कुछ बच्चों की मौत हुई है, जिसमें कोल्ड ड्रिप सिरप स्पेशली बैच नंबर SR13 को सस्पेक्ट पाया गया है। तमिलनाडु और महाराष्ट्र के ड्रग अथॉरिटीज ने इसे स्टॉप यूज के निर्देश जारी किए हैं और लैब रिपोर्ट्स में कंटैमिनेशन के एविडेंस भी पाए गए हैं। ये मुद्दा अब एक नेशनल अलर्ट बन चुका है। एज पर महाराष्ट्र FDA सर्कुलर, कोल्ड ड्रिप सिरप मैन्युफैक्चर्ड बाय श्रेयसन फार्मा इन कांचीपुरम तमिलनाडु बैच नंबर SR13, मैन्युफैक्चरिंग डेट May 2025 and expiry date April 2027. The circular clearly instructs to all stockists, retailers and hospitals to stop use, distribution and sale of that batch immediately and to report any possession to local drug authorities or FDA helpline mentioned below. Lab tests reported in state and media outlet have found high level of DEG contamination, that is around 46 to 49% of DEG contamination in that batch. अगर ये बात सच होती है तो ये एक बहुत बड़ा ट्रैजिक इंसिडेंस और एक बहुत बड़ा सिस्टम फेलियर कहलाएगा। Authorities have started investigation and begun regulatory and criminal action against those involved in the manufacturing and distribution of this. दोस्तों ये पहली बार नहीं है जब DEG कंटेमिनेशन के कारण बच्चों की मौत हुई है। 2022 में गैम्बिया में 70 से ज़्यादा बच्चों की डेथ हुई थी, जिसका रीज़न तक DEG कंटेमिनेशन इन द कफ सिरप। उस टाइम पे भी इंडियन कंपनी एसोसिएट थी इसके मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपोर्ट के लिए। इसके बाद 2023 में उज्बेकिस्तान में सिमिलर केसेस फाइंड हुए थे। दोनों ही इंसिडेंसेस में WHO ने एक अलर्ट जारी किया था, जिसमें उन्होंने साफ साफ कहा था कि DEG कंटेमिनेशन इज टोटली अनसेफ फॉर द चिल्ड्रन। और उसके बाद 2025 में हमारे खुद के देश में अब फिर से ये एक इंसिडेंस डबल से सामने आया। दोस्तों DEG और EG जो है ये एक स्वीट टेस्टिंग लिक्विड होता है, जिसका कंटेमिनेशन पकड़ पाना थोड़ा मुश्किल होता है। अब प्रॉब्लम कहाँ पे है? नॉर्मली फार्मास्यूटिकल कंपनीज जो है कफ सिरप में प्रोपाइलिन ग्लाइकोल या ग्लिसरीन का यूज़ करती है, वो भी फार्मास्यूटिकल ग्रेड के। इनका यूज़ होता है एज अ सॉल्वेंट। ये सॉल्वेंट वो होते हैं जिसमें हम मेडिसिन को डिसॉल्व करते हैं और उसके बाद में फिल करके इसे मार्केट में दिया जाता है। अब प्रॉब्लम यह है कि कई बार जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो कॉस्ट कटिंग के चक्कर में या निग्लिजियंस के चक्कर में इंडस्ट्रियल ग्रेडेड सॉल्वेंट का इस्तेमाल करते हैं। इंडस्ट्रियल ग्रेड सॉल्वेंट अगर आप यूज़ करते हैं तो उसमें DEG और EG कंटेमिनेशन के चांसेस काफ़ी बढ़ जाते हैं और यहीं से ये प्रॉब्लम शुरू होती है। DEG और EG जो है ये गाड़ियों में एज अ एंटी फ्रीज यूज़ किया जाता है, यानी कि आपके कार्बोरेटर में जो डलता है वो है। जब ये कंटेमिनेटेड DEG या EG हमारे बॉडी में जाता है तो लीवर में मेटाबोलाइज होकर ये टॉक्सिक एसिड में कन्वर्ट होता है। ये टॉक्सिक एसिड का डायरेक्ट इम्पैक्ट होता है हमारे किडनी और नर्वस सिस्टम पे, जिससे वोमिटिंग, कंफ्यूजन, यहाँ तक कि किडनी फेलियर तक के रिजल्ट देखे जा सकते हैं। WHO और CDSCO की गाइडलाइंस के हिसाब से हर मेडिसिन को रैंडमली, केयरफुली और प्रॉपर इंस्ट्रूमेंटल मेथोडोलॉजी के थ्रू इवैल्यूएट किया जाना चाहिए। अब कई सारे लैब्स में या तो ये इंस्ट्रूमेंट्स नहीं होते, या फिर मैन पावर की कमी, या फिर कई बार जो है ये सिर्फ पेपर वर्क बन के रह जाता है। पर ये टेस्टिंग काफ़ी ज़रूरी है और ये सिर्फ एक ज़रूरत नहीं बल्कि इसे प्रॉपरली मॉनिटर, रेगुलेट और एनफोर्स किया जाना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी भी है। तो अब सवाल ये उठता है कि अगर ये सब क्लियर है तो इसके बावजूद भी ये गलतियाँ बार बार रिपीट क्यों हो रही है? तो इसके कुछ कारण ऐसे हैं कि टेस्टिंग लैब्स की कमी, ड्रग इंस्पेक्टर की कमी, वीक ऑडिट ऑफ द मैन्युफैक्चरिंग लोकेशंस, कई बार करप्शन और कहीं जगह पे केयरलेसनेस या फिर निग्लिजियंस। हमारे लिए काफ़ी गर्व की बात है कि आज के समय में
बाहर की दुनिया में हमारे भारत से काफ़ी ज़्यादा मात्रा में मेडिसिन को एक्सपोर्ट किया जाता है, यानी कि बेचा जाता है। लेकिन ये भी बात उतनी ही सच है कि इंटरनल क्यूसी स्टैंडर्ड्स और रेगुलेटरी फ्रेमवर्क में हम अभी भी पिछड़ ही रहे हैं। ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट 1940 के अनुसार हर फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को उनकी मैन्युफैक्चर की हुई बैच को मार्केट में रिलीज करने के पहले या फिर मार्केट में बेचने के पहले उसकी सेफ्टी टेस्टिंग कराना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। ये टेस्टिंग जब आउटसोर्स की जाती है तब फेक सर्टिफिकेट्स, वीक इंस्पेक्शन ऑफ द साइट्स और इसी लीनियंसी के वजह से सेफ्टी सिर्फ एक पेपर वर्क बन के रह जाती है। फिर ऐसी ही एक बड़ी ट्रेजेडी होती है और ऐसी ट्रेजेडी के बाद में कंपनी दोष देती है वेंडर को, वेंडर दोष देते हैं लैब को और गवर्नमेंट कहती है कि इन्वेस्टिगेशन इज ऑनगोइंग। इसका रिजल्ट क्या निकलता है? इस दौरान कई सारे परिवार जो है वो टूट जाते हैं। अब एक और बहुत ज़रूरी बात, कई सारे ग्लोबल गाइडलाइंस का कहना है कि 2 साल की उम्र के छोटे बच्चों को कफ या कोल्ड के मेडिसिन जो मार्केट में मिलते हैं उसे ना दिया जाए और अंडर 2 to 6 ईयर्स के बच्चों को मेडिकल सुपरविजन के या फिर डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही मेडिसिन दिए जाएं। WHO और FDO के सख्त रिकमेंडेशंस है कि 2 साल से कम के बच्चों को ये मेडिसिन उतनी इफेक्टिव नहीं होती है और इन्हें देना नुकसानदायक साबित हो सकता है। तो पब्लिक के लिए मैसेज काफ़ी क्लियर है, बिना डॉक्टर के एडवाइस के कफ सिरप का सेवन ना करें, स्पेशली उन केसेस में जहां बच्चों की उम्र 5 साल से कम की हो। आपका काम है लेबल चेक करना, बैच नंबर नोट करना और अगर कुछ अनयूजुअल सिम्टम्स दिखे तो तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करें और डॉक्टर को नोटिफाई करें। दोस्तों, दवा के साथ में हमारा भरोसा जुड़ा हुआ होता है। ये भरोसा अगर एक बार टूट गया तो पूरा की पूरा हेल्थ केयर सिस्टम जो है वो हिल जाता है। ये कफ सिरप स्कैंडल सिर्फ एक मैन्युफैक्चरिंग फेलियर नहीं है, ये मोरल कंपास का भी फेलियर है, एथिक्स, एम्पैथी और अकाउंटेबिलिटी का कोलैप्स। तो अगली बार आप जब भी अपने घर में कोई दवाई रखी हुई देखें तो उसे एक बार पढ़ने की कोशिश करें कि उसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट क्या है, एक्सपायरी डेट क्या है, उसे किसने बनाया है, ये सिर्फ दवा है या एक सिस्टम का सच। तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है और पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।